हेलो फ्रेंड्स, माय नेम इज़ पवन नागर और आज हम आपसे बात करेंगे ट्रायंगल ऑफ ऑस्कल्टेशन एंड लंबर ट्रायंगल के बारे में। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले कि इन ट्रायंगल को पढ़ने की ज़रूरत क्यों पड़ी, क्योंकि जो ऑस्कल्टेशन वाला ट्रायंगल होता है उसका सिग्निफिकेंस है कि इसके जस्ट बेस पे होता है लंग का अपर बॉर्डर। ओके, जो लंग्स होते हैं उनका अपर बॉर्डर होता है, मतलब हम लंग्स का साउंड सुन सकते हैं। जबकि लंबर ट्रायंगल क्या होता है, दिस इज कॉमन साइट फॉर हर्निएशन। हर्निया होगा तो सबसे पहले यहाँ पर ही शो होगा। ओके, तो हम यहाँ पे डायग्राम शो करने वाले हैं। तो देखिए, सबसे पहले मैं ये बना रहा हूँ ह्यूमरस बोन। तो देखिए, दिस इज ह्यूमरस बोन। ह्यूमरस बोन क्यों? क्योंकि इससे अटैच होगी कौन सी मसल्स, लेटिसमस डोर्साई। ओके, तो देखिए, इसके बाद मैं यहाँ पे आपको मसल्स ड्रॉ कर रहा हूँ। देखिए, ये वाली कौन सी होगी, दिस इज ट्रेपीजियस मसल्स। ओके, ये वाली होगी हमारी ट्रेपीजियस मसल, ये है ट्रेपीजियस। ओके, देखिए ये ब्राउन कलर से शो की है, दिस इज ट्रेपीजियस। उसके जस्ट नीचे जो कि ये ग्रीन पेन से शो की हुई है, दिस इज लेटिसमस डोर्साई। देखिए, लेटिसमस डोर्साई कहाँ अटैच होती है, ये अटैच होती है जो आपने सुना होगा बाइसेपिड सॉरी इंटर ट्यूबरकुलर सर्कस। ओके, इंटर ट्यूबरकुलर सर्कस जस्ट नीचे क्या होती है, लेडी बिटवीन टू होती है ना, लेडी बिटवीन टू मेजर, लेडी मतलब लेटिसमस डोर्साई। उसके अलावा जो मैं थर्ड मसल बना रहा हूँ ये क्या है, दिस इज एक्सटर्नल ओब्लिक्यू मसल्स। एक्सटर्नल ओब्लिक्यू मसल्स आपने कहाँ पढ़ी होगी, एक्सटर्नल ओब्लिक्यू मसल। ओके, अब देखिए, ये एक्सटर्नल ओब्लिक्यू मसल्स आपने कहाँ पढ़ी है, ये पढ़ी है आपने एब्डोमन में, ट्रेपीजियस। ट्रेपी देखिए, जिस कलर के मसल्स है मैंने उसी से नाम लिख रखा है, ट्रेपीजियस यानी ब्राउन, एक्सटर्नल ओब्लिक्यू यानी कि पिंक, और थर्ड मसल्स की हमारी ग्रीन वाली जो क्या है, लेटिसमस डोर्साई। लेटिसमस, ओके, लेटिसमस डोर्साई। अब देखिए, जो हम दोनों ट्राइंगल्स पढ़ रहे हैं, ऑस्कल्टेशन और लंबर, तो देखिए ट्राइंगल में तीन होंगे ना। तीन में से क्या है, हर दोनों ट्राइंगल में एक कॉमन बात है कि दो तो बनाएगी, दो बाउंड्री बनाएगी मसल्स और एक बाउंड्री बनाएगी बोन। ओके, मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ, दोनों ट्राइंगल में एक बात कॉमन है, वह क्या है कि देखिए ट्राइंगल में तीन बाउंड्री होगी, तीन में से दो बाउंड्री बनाएगी मसल्स और एक बाउंड्री बनाएगी कौन, बोन। अब देखते हैं बोन कैसे। तो देखिए, जो मैं यहाँ पे ये ब्लू जो शो कर रहा हूँ ये क्या है, बोन। ओके, तो ये ब्लू वाला क्या है, दिस इज मीडियल बॉर्डर ऑफ स्केपुला। और जो यहाँ पे ये शो किया हुआ है, ओके, यहाँ पे मैं ये डिनोट कर रहा हूँ, ये क्या है, दिस इज इलियक क्रेस्ट। ओके, ये है इलियक क्रेस्ट और ये है मीडियल बॉर्डर ऑफ स्केपुला। अब देखिए, ये शो करने के बाद देखिए आपको एक ट्राइंगल यहाँ शो हो रहा है। ओके, एक ट्राइंगल तो ये है और एक ट्राइंगल ये बन रहा है। ओके, तो देखिए ये वाला क्या है, दिस इज ट्राइंगल ऑफ ऑस्कल्टेशन। ऑस्कल्टेशन ट्राइंगल कौन सा है, ये वाला। और लंबर ट्राइंगल कौन सा है, लंबर ट्राइंगल है ये है वाला। ओके, दिस इज लंबर ट्राइंगल। अब देखते हैं, तो हमने ट्राइंगल तक पहुंच गए कि कौन सा ट्राइंगल कौन सा है। तो देखिए, ऑस्कल्टेशन, ये वाला ट्राइंगल कौन सा है, ये वाला ट्राइंगल है हमारा ऑस्कल्ट्रेशन वाला ट्राइंगल। ये ट्राइंगल कौन सा है, ये ट्राइंगल है लंबर ट्राइंगल। देखिए, लंबर ट्राइंगल होते हैं ना, लंबर ट्राइंगल बेसिकली दो होते हैं। जी हाँ, लंबर ट्राइंगल भी दो होते हैं। लंबर ट्राइंगल कौन कौन से होते हैं, दो। एक होता है सुपीरियर वाला, सॉरी, एक होता है सुपीरियर और एक होता है इंफीरियर। ओके, एक होता है सुपीरियर, एक होगा इन्फीरियर। ओके, तो एक होगा सुपीरियर और एक होगा इन्फीरियर। जो हमने यहाँ पे पढ़ा है, ये वाला लंबर ट्राइंगल है। ये वाला लंबर ट्राइंगल कौन सा है, दिस इज इन्फीरियर लंबर ट्राइंगल। हमने सुपीरियर लंबर ट्राइंगल की बात नहीं की है, इन्फीरियर की बात की है। अब देखते हैं बाउंड्रीज, तो कुछ नहीं है बाउंड्रीज में। अगर आपको ये डायग्राम ड्रॉ करना आता है तो बाउंड्रीज आपके हैंड में है, मतलब आपके टिप्स पे है। वो कैसे, देखिए अभी पूरी बाउंड्रीज को हम लिखते हैं यहाँ पे। तो देखिए, सबसे पहले ये क्या है, दिस इज मीडियल बॉर्डर ऑफ ट्रेपीजियस। ओके, तो यहाँ मैं लिख रहा हूँ, ये क्या होगा, दिस इज सॉरी मीडियल नहीं होगा, सॉरी लेटरल होगा ना। ट्रेपीजियस का तो लेटरल होगा, ट्राइंगल की तो मीडियल बाउंड्री होगी, ट्राइंगल की तो मीडियल बाउंड्री होगी ना ये, लेकिन ट्रेपीजियस का तो लेटरल होगा। ओके, तो लेटरल बॉर्डर ऑफ ट्रेपीजियस, तो दिस इज लेटरल border of
दिस इज लेटरल बॉर्डर ऑफ ट्रेपीजियस, ये हो गया लेटरल बॉर्डर ऑफ ट्रेपीजियस। ये क्या हुआ, ये वाला, ये हुआ दिस इज मीडियल बॉर्डर ऑफ स्कैपुला। ओके, दिस इज मीडियल, दिस इज मीडियल बॉर्डर ऑफ स्कैपुला। ओके, ये मीडियल बॉर्डर ऑफ स्कैपुला हो गया। ये नीचे वाला क्या हुआ, नीचे वाला, ये नीचे वाला हुआ हमारा दिस इज द अपर बॉर्डर ऑफ लैटिस्मस डोर्साई। ओके, अपर बॉर्डर ऑफ LATT लैटिस्मस डोर्सी। ओके, देखिए LATT मतलब लैटिस्मस डोर्सी। ये क्या हुआ, लोअर बॉर्डर ऑफ लैटिस्मस डोर्साई, दिस इज लैटरल बॉर्डर ऑफ ट्रेपीजियस एंड दिस इज मीडियल बॉर्डर ऑफ स्कैपुला। ओके, दिस इज मीडियल बॉर्डर ऑफ स्कैपुला। तो ये सारी बाउंड्री हो गई किसकी, ट्रायंगल ऑफ ऑस्कल्टेशन की सारी बाउंड्रीज हमने यहाँ पे पढ़ ली। उसके बाद जस्ट नीचे वाले पे आते हैं। अब देखिए, अब हमें हमारा एम है नीचे वाले ट्रायंगल की सारी बाउंड्रीज देखना। देखिए ये वाली बाउंड्री कौन सी होगी, इस बाउंड्री का हम यहाँ पे नाम लिखने जा रहे हैं। दिस इज पोस्टीरियर, दिस इज द पोस्टीरियर बॉर्डर ऑफ एक्सटर्नल ऑब्लिक। ओके, देखिए पोस्टीरियर और एक्सटर्नल ऑब्लिक में मतलब ऐसे होती है, तो यहाँ पे होगा ये वाला पोस्टीरियर बॉर्डर तो होगा, तो ये वाला बॉर्डर होगा दिस इज पोस्टीरियर बॉर्डर ऑफ एक्सटर्नल ऑब्लिक। इसके बाद जो ये नीचे वाला होगा ये क्या होगा, दिस इज इलियक क्रेस्ट, दिस इज इलियक क्रेस्ट। ओके, ये हो गया इलियक क्रेस्ट। ओके, उसके बाद ये वाला कौन सा होगा, ये वाला होगा हमारा दिस इज द लेटरल बॉर्डर ऑफ लैटिस्मस डोर्साई। ओके, दिस इज LATRL, दिस इज lateral, दिस इज lateral border of latissimus dorsi। ओके, मतलब क्या कि देखिए इन दोनों ट्रायंगल में एक मसल्स कॉमन है। देखिए एक ट्रायंगल ये हुआ ना, ये ट्रायंगल हुआ, और एक ट्रायंगल ये हुआ, इनमें दोनों में कौन कॉमन है, लैटिस्मस डोर्साई। ऑस्कल्टेशन में तो क्या है, ऑस्कल्टेशन ट्रायंगल ऑफ ऑस्कल्टेशन में तो है लेटरल बॉर्डर ऑफ अपर बॉर्डर ऑफ लैटिस्मस डोर्साई। ओके, ऑस्कल्टेशन में है अपर बॉर्डर ऑफ लैटिस्मस डोर्साई, जबकि ट्रायंगल ऑफ लंबर ट्रायंगल या इंफीरियर लंबर ट्रायंगल में है लेटरल बॉर्डर ऑफ लैटिस्मस डोर्साई। ओके, तो दिस इज ऑल अबाउट द ट्रायंगल ऑफ ऑस्कल्टेशन और लंबर। उसके बाद एक बात तो बताना भूल गए, जो ट्रायंगल ऑफ ऑस्कल्टेशन होता है हमने बोला कि ये कहाँ होता है, लंग्स का साउंड सुनते हैं ना, मतलब इसके फ्लोर पे कोई मसल्स नहीं होनी चाहिए, तो हम इसके फ्लोर पे ओनली क्या बात करेंगे, रिब्स के बारे में। तो देखिए यहाँ पे ऑस्कल्टेशन ट्रायंगल के फ्लोर, ट्रायंगल ऑफ ऑस्कल्टेशन के फ्लोर के बारे में एक पॉइंट है, वो क्या कि इसका जो फ्लोर बनाती है वो बनाती है 6th एंड 7th रिब। ओके, 6th एंड 7th रिब। ओके, इसका 6ठी और 7वीं रिब्स का फ्लोर बनाती है। अब देखिए 6ठी और 7वीं रिब लिखी, तो उसके बाद दिमाग में एक और आया कि इंटरकोस्टल स्पेस भी तो होना चाहिए ना, तभी तो साउंड आएगा। ओके, इंटरकोस्टल स्पेस होगा तभी तो साउंड आएगा। तो कौन सा इंटरकोस्टल स्पेस होगा, 6ठी और 7वीं रिब्स के बीच होता है 6th इंटरकोस्टल स्पेस, इंटरकोस्टल स्पेस। ओके, 6th इंटरकोस्टल स्पेस। ओके, तो ये हो गया फ्लोर ऑफ ऑस्कल्टेशन ट्रायंगल या ट्रायंगल ऑफ ऑस्कल्टेशन के बारे में। तो देखिए दिस इज ऑल अबाउट द ट्रायंगल ऑफ ऑस्कल्टेशन एंड लंबर। आपको ये वीडियो कैसा लगा तो प्लीज़ इसका रिव्यू हमें हमारे कमेंट बॉक्स में दीजिए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। ओके, और इस चैनल की कोई सी भी वीडियो में आपको कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। आपकी रिक्वायरमेंट के अनुसार हम उस वीडियो को दोबारा भी शूट कर सकते हैं। ओके।